Assalamu alaikum Nazreen and welcome back to Grow Pakistan. I'm your host Gusharib Shaukat and today we are talking about regenerative agriculture and cooperative farming. So we have a very special guest with us today who will shed light on this very important topic. And our guest for today is Mr. Taimur Malik. A brief introduction before we get into conversation with him. He's an agricultural specialist in regenerative agriculture for over 8 years. He is the CEO at Drawdown Farms and he co-authored Pakistan's first green growth plan in 2018 with Malik Amin Aslam, at that time the climate change minister. Apart from this, Mr. Malik has worked in Citibank in the US previously and he is an agriculture and climate change expert both on a small scale and a large scale. Sir, how are you doing today? Doing great. Thank you for having me. Yeah, it's a pleasure for you to be here. And we are really excited for the conversation that we are about to have. So let's just get into it, straight from New York and into the Thar Desert. Can you recount and please tell us how this journey unfolded? Yeah, it's a very strange journey. Definitely was not part of the plan. Lekin hua ye ke Pakistan, you know, ki yaad aayi, toh, you know, I moved here with my wife and kid and first I was working in textiles aur us saal, this is 2016, Pakistan mein cotton crop ka bada nuksan hua. And pink bollworm destroyed about a third of the crop. The cotton prices went through the roof. I think locust ka bhi seen tha. Nahin, locust 2016 nahin tha, that was later. That was about 2019, I believe. Okay. So again, locust also related to climate change, which we'll talk about. But pink bollworm is a very pernicious pest, jo ke cotton ka bada dushman hai. Aur jo genetically modified cotton ka seed tha, BT cotton, wo fail ho gaya. So uske baad phir maine sort of ye sochna shuru kiya ki ये क्यों हो रहा है और इसकी क्या सिस्टेमिक रीजंस हैं, क्या हम इसको चेंज कर सकते हैं. तो जैसे मैं गहराइयों में गया, मैंने रियलाइज़ किया कि हम जो काश्तकारी का हमारा करंट निज़ाम है ग्लोबली जनरली, वो एक बड़ा रिडक्टिव निज़ाम है जिसमें हम एक सोल्यूशन निकालना चाहते हैं एक प्रॉब्लम का, लेकिन प्रॉब्लम हमेशा एक चीज़ से नहीं रिजॉल्व होती. उसके लिए एक मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच चाहिए होती है, एक मैक्रो लेवल सिस्टेमिक अप्रोच चाहिए होती है. और मैंने फिर ऐसे मॉडल्स ढूंढे, रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर डिस्कवर किया और फिर मैं उसकी बहुत सारी साइंस और गहराइयों में गया और मुझे उससे प्यार हो गया. अच्छा. और फिर यू नो थार डेजर्ट में एक अपॉर्चुनिटी मिली फार्मिंग करने की, तो आई टुक दैट अप और उस वक्त से उसी में लगे मैं. अच्छा, तो इन टर्म्स ऑफ द थल डेजर्ट, फॉर दोज व्यूअर्स हु माइट नॉट नो व्हाट द थल डेजर्ट इज और व्हाट द कंडीशंस आर ओवर देयर, कैन यू जस्ट प्लीज शेड सम लाइट? एब्सोल्युटली यस. सो ये बेसिकली इस एरिया ब्रॉडली ये ग्रेटर इंडियन डेजर्ट का हिस्सा है जिसमें इंडिया की साइड पे भी डेजर्ट आता है बहुत सारा, जिसमें आपका राजस्थान आ जाता है, थल डेजर्ट, थर, चोलिस्तान, दिस इज़ ऑल पार्ट ऑफ द ग्रेट इंडियन डेजर्ट एज इट वॉज वंस कॉल्ड. और फिर ये उसके डिफरेंट सेक्शंस हैं, हर सेक्शन के अपने नुआंसेज हैं. थल एक स्पेशली सैंडी एरिया है, सॉयल्स बहुत वीक हैं, आपको लगेगा आप हॉक्स पे या सैंड स्पिट पे हैं फॉर द कराचीआइट्स इन आवर ऑडियंस. और वहाँ पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी नहीं है, न्यूट्रिएंट होल्डिंग कैपेसिटी नहीं है. एग्रीकल्चर में एक कॉन्सेप्ट होता है सॉयल में कैट आयन एक्सचेंज कैपेसिटी, तो सीईसी बहुत लो है जिसकी वजह से ना तो वाटर होल्ड कर सकता है वो सॉयल, ना न्यूट्रिएंट्स होल्ड कर सकता है. बारिशें कम होती हैं, मानसून बड़ा एक इफ़ी होता है, कभी अच्छा मानसून आ जाता है रीजनेबली, कभी नहीं आता. तो उधर के काफ़ी सारे इस तरह के चैलेंजेस हैं. विंटर्स में हमें फ्रॉस्ट के इशू आते हैं, समर्स में हीट वेव्स आती हैं और क्लाइमेट चेंज की वजह से हीट वेव्स, स्टॉर्म्स, ये सब चीज़ें बहुत बढ़ रही हैं. So how are you tackling all of this stuff on your farm in the Thal Desert? Haan ji, it's been you know wo kehte na swimming with the sharks. To us tarah ka sort of learning experience raha hai, because you know every year or every other year there's a new challenge, right? Regenerative agriculture, ये हमारा शुरू का थीसिस भी था कि अगर resilience हमें चाहिए, एक तो इसके yield के benefits हैं, pest and disease resistance के benefits हैं और broader resilience to climate change के भी बेनिफिट्स हैं. जैसे हम सॉयल को बिल्ड करते हैं, प्लांट्स को हेल्दी बनाते हैं, तो उनकी रेजिस्टेंस बढ़ जाती है. इसका मतलब ये कि कम्प्लीटली वो इम्यून हो सकते हैं क्लाइमेट शॉक इवेंट्स में, लेकिन काफ़ी बेहतर हो जाती है, राइट. एक सैंडी सॉयल
बहुत जल्दी बहुत गर्म हो जाती है गर्मियों में और ठंड में बहुत ठंडी हो जाती है एंड मिनटों में राइट बिकॉज उसमें टेम्परेचर वेरिएशन की कैपेसिटी नहीं है राइट बिकॉज वाटर नहीं होल्ड कर रही यू नो कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी लो है ऑर्गेनिक मैटर नहीं है तो इसकी वजह से हीट वेव आती है तो कभी कभी ये होता है कि रूट्स गलने लग जाती हैं लेकिन जैसे जैसे हमने सॉइल को ट्रांसफॉर्म करना शुरू किया और जिन जिन एरियाज़ में ऑर्गेनिक मैटर बढ़ना शुरू हुआ तो हमने देखा कि क्लाइमेटिक रेजिस्टेंस भी हमारी बढ़ गई सिमिलरली बारिश होती है तो पानी को वो ज़्यादा स्टोर कर लेता है या हम इरीगेट करते हैं पानी को स्टोर कर लेता है इसमें हमारा ख़र्चा भी बचता है हम इन टेम्परेचर स्विंग्स को कम कर पाते हैं जिन ऑर्चर्ड्स के एरियाज़ में हमने मल्चिंग की वहाँ पे सॉइल का टेम्परेचर कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म हो गया बाहर 50 डिग्री सेल्सियस भी होगा जहाँ पहले आप सॉइल को टच करते थे और वो बहुत गर्म होती थी जिस तरह हम देखते हैं रेडियो में मकई बनाई जाती है सैंड बड़ा गर्म हो जाता है राइट तो बिल्कुल ऐसे लगता था लेकिन जब हमने मल्च किया और आप अपनी उंगली अंदर डालते हैं तो इट्स एक्सट्रीमली कूल बड़े ठंडा रहता है राइट तो ये वो सिस्टमिक अप्रोचेस हैं जो हमें रिजिलियंस देती हैं और हमें अलाउ करती हैं कि हम एक बेहतर काश्तकारी का निज़ाम बना सकें ब्रिलियंट तो जो जो काश्तकार ये सुन रहे हों और उनको ना पता हो कि ये कौन सी टेक्नोलॉजी है जो आपके डेजर्ट आपके रेगिस्तानों में काश्तकारी मुमकिन बनाती है उनको अगर आप समझाना चाहें आसान लफ्ज़ों में कि ये किस तरह की एक तरीक़ेकार है काश्तकारी की तो इसमें क्या क्या मतलब पानी बचाने के क्या तरीके हैं और जब फसल की आप फर्ज करें सॉइल की हमारी जो है न्यूट्रिएंट्स डिप्लीट हो रही हैं तो उन फार्मर्स के लिए मतलब इस प्रैक्टिस रीजनरेटिव प्रैक्टिस में क्या बेनिफिट्स हैं और उनको आसान लफ्ज़ों में ये टेक्निक कैसे समझ आ सकती है हाँ जी बिल्कुल ये आपने बड़ा अच्छा और जहाँ में सवाल पूछे यही क्वेश्चन ऑफ आर टाइम्स है यू नो मेरे नज़दीक में क्योंकि एक प्रैक्टिशनर हूँ एग्रीकल्चर में देखें फवायद पे पहले हम शुरू करते हैं और टेक्निक्स पे हम क्या क्या कर रहे हैं देखें एक तो है टेक्निकल सॉल्यूशंस तो हाई एफिशिएंसी इरिगेशन सिस्टम्स तो हमारे फार्मिंग सिस्टम ने हमने आहिस्ता आहिस्ता करके टू अ वेरी लार्ज एक्सटेंट हमारा वास्ट मेजॉरिटी जो एकरेज है वो इस वक्त हाई एफिशिएंसी इरिगेशन सिस्टम से उनको पानी दिया जा रहा है चाहे वो ड्रिप सिस्टम्स हैं ऑर्चर्ड्स के लिए इम्पैक्ट स्प्रिंकलर्स हैं सेंटर पिवट्स हैं होज रील्स हैं और इन सब चीज़ों से हम अप टू 75% अपना पानी बचा रहे हैं कंपेयर टू फ्लड इरिगेशन स्पेशली हमारी सैंडी सॉइल्स में जहां वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है ही नहीं तो ये माइक्रो इरिगेशन ये हाई एफिशिएंसी इरिगेशन हमें अलाउ करती है कि हम ये काम कर सकें तो ये टेक्निकल सॉल्यूशन आ जाता है लेकिन इसके अलावा हम आ जाते हैं जो रीजेनरेटिव सॉल्यूशन हैं राइट नॉट लिंक टू टेक्नोलॉजी जो कि महंगी है ऑल्दो हमारी गवर्नमेंट बहुत जेनरस सब्सिडीज देती है अगर आप पूरी दुनिया में देखें तो हमारे सम द मोस्ट जेनरस सब्सिडीज कंपैरेटिवली ड्रिप की फॉर एग्जांपल राइट लेकिन उसके बावजूद भी ये बड़ा महंगा काम है हर आम किसान ये नहीं कर सकता जो रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर वाली चीज़ें हैं वो आम किसान भी कर सकता है शायद हर टेक्निक लेकिन बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं अब उसमें यह कि हमने सॉइल को हमने अपनी ज़मीन को बेहतर से बेहतर बनाना है और ऑर्गेनिक मैटर को बढ़ाना है मैं सबसे पहले एक स्टेटिस्टिकल फैक्ट से शुरू करूँगा राइट हर 1% ऑर्गेनिक मैटर जो सॉइल के अंदर बढ़ता है तो आप अपनी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को 25,000 से 30,000 गैलन्स पे ले जाते हैं हर 1% पे राइट इस वक्त पूरे पाकिस्तान में जो सॉइल्स है ना वो अबाउट ऑन एवरेज 0.3% ऑर्गेनिक मैटर पर हैं जो बहुत कम है और एवरेज होनी क्या चाहिए कम से कम 2% होनी चाहिए कम से कम हम अमेरिका में 2% को कहते हैं कि यार ये तो बस बड़े सोसो सी ज़मीन है राइट वहाँ पे अच्छा समझा जाता है 6% 7% जिन लोगों के आपने अपनी ज़मीन की मेजरिंग हाँ जी हमारी 0% होती थी और हमारे कुछ इलाकों में तो हम ओवर 2% चले गए अल्हम्दुलिल्लाह और ये पूरे फार्म पे नहीं हुआ लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये ट्रांसफॉर्मेशन अंडरवे है इसमें एक चीज़ जो बड़ी ज़रूरी है कि हम हल को कम से कम चलाएं राइट टिलिंग का जो प्रोसेस सॉइल डिस्टर्बेंस को कम से कम करें इसके लिए हम नोटिल प्लांटर्स पे जा रहे हैं हमने नोटिल प्लांटर्स के जो ट्रायल्स किए हैं उनके बहुत ही पॉजिटिव हमें रिजल्ट्स नज़र आए हैं हमारी यील्ड में हमने इजाफ़ा देखा माशाल्लाह से तकरीबन 25% तक हमने इजाफ़ा देखा है उसके अलावा हमारी सॉइल बिल्ड होना शुरू हो जाती है बड़ा जल्दी बिलखसूस जब हम उसमें कॉम्पोस्ट और वर्मी कॉम्पोस्ट डालते हैं तो हम लार्ज स्केल पे कॉम्पोस्ट बना रहे हैं वर्मी कॉम्पोस्ट बना रहे हैं इसकी भी बड़ी सारी गहराइयाँ हैं बड़ा साइंस है इसकी भी साइंस हो गया आई एम श्योर बट ब्रीफली अगर आप बताएं आप अपना कॉम्पोस्ट मतलब क्यों बना रहे हैं और कैसे उसकी क्या तरीके का है बिल्कुल तो पहले वर्मी कॉम्पोस्ट में शुरू करता हूँ क्योंकि मेरा ये मानना है कि वर्मी कॉम्पोस्ट एक तरह से सबसे आसान तरीका है और अगर पाकिस्तान के छोटे से छोटा किसान चाहे 1 एकड़ का किसान हो या 100 एकड़ का हो या इवन 1,000 एकड़ का फार्मर हो वो वर्मी कॉम्पोस्ट बना सकता है अपने स्केल के मुताबिक और इसमें आप और कुछ भी नहीं तो सिर्फ जो मन्योर है ना अगर आपका आस पास के आपके फार्मर के जानवर हैं आपके जानवर हैं आप उस मन्योर को 15-20 दिन मतलब सुखाने के बाद आप
آپ بیڈز کے اندر ڈال دیں اور اس بیڈ کے اوپر آپ یہ ورمز ہوتی ہیں جن کو ریڈ ریگلر کہا جاتا ہے جو کہ پاکستان میں اب کافی آ چکی ہیں, کافی لوگ ورمی کمپوسٹنگ کا کام کر رہے ہیں. ہمارے ہمسائے ہندوستان میں تو یہ کام بہت زیادہ ہو رہا ہے, چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا فارم یہ کر رہے ہیں. اور جب آپ وہ مینیور گائے کا مینیور ڈالتے ہیں اور تقریباً کو ڈیڑھ ماہ میں وہ ورمی کمپوسٹ بن جاتا ہے, دو ماہ میں, ٹھیک ہے. اور جب آپ اس کو ورمی کمپوسٹ, تو آپ جو اگر ایک بیڈ میں لیٹ سے 1500 kg ڈالیں گے تو آپ کو جو بچ جائے گا وہ تقریباً 500 kg بچ جائے گا یا 600 kg بچ جائے گا. اور اس 600 kg میں اب آپ کہیں گے بھی میں اس سے بہتر نہیں ہے کہ وہ 1500 kg گائے کا گوبر ڈائریکٹلی ڈال دوں, لیکن جو ورم جب اس کو کھاتا ہے اور کیچوا جو ہے جب اپنا اس کو مینیور بنا لیتا ہے جس کی کوئی اسمیل نہیں ہوتی ہے, بہت کلین ہوتا ہے, تو وہ چیز کمپلیٹلی ٹرانسفارم ہو جاتی ہے. وہ جو نیوٹریئنس ہیں اس کاؤ مینیور کے اندر وہ بہت زیادہ بایو اویلیبل ہو جاتے ہیں, اور ورم کے تھرو نکلنے سے کچھ انزائمز وغیرہ ہوتے ہیں جو کہ بہت ہی پازیٹیو امپیکٹ ہماری کراپس مطلب بڑھ جاتی ہے, اس کی افیشینسی بڑھ جاتی ہے اور پیداوار میں بڑا اضافہ ہوتا ہے. آپ کی جو فرٹیلائزر ڈالنے کی نیڈ ہے وہ آپ کم کر سکتے ہیں, ڈی اے پی اور یوریا خاص طور پہ آپ 50-60% بھی کم کر سکتے ہیں. بلکہ کچھ فارمر ہیں وہ تو زیرو پہ چلے گئے, لیکن وہ کچھ وقت کے بعد مطلب سوائل یوز ٹو ہو جائے, سوائل ہاں آپ کو تھوڑا وقت لے گا, لیکن کم از کم آپ 50% تو بہت ایزیلی کم کر سکتے ہیں. اب اس وقت آئی ایم ایف, جس طرح سب کو پتا ہے, آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ ہم یوریا میں سبسڈی ختم کر دیں, جو سبسڈائز گیس دی جا رہی ہے یوریا بنانے والے کو. تو اب سب لوگ بہت سارے لوگوں کا ماننا ہے کہ اس سے فوڈ انفلیشن ہوگی, قیمتیں بڑھ جائیں گی, کیونکہ فرٹیلائزر والے ول جسٹ پاس دا کاسٹ آن ٹو دا کنزیومر, تو کنزیومر کے لیے ریٹ بڑھ جائے گا. اب جو چھوٹے کسان ہیں ان کے لیے اور مشکل ہو جائے گی یہ فرٹیلائزر, وہ پہلے ان کو فائنینسنگ کا مسئلہ ہے, لیکن اگر وہ ورمی کمپوسٹنگ پہ چلے جاتے ہیں تو وہ اپنے خرچے کو ہر طرف سے فائدہ ہے, ییلڈ میں بھی فائدہ ہے, خرچے میں بھی بچت ہے. ایگزیکٹلی. سو سر, وی ور ٹاکنگ اباؤٹ دس ویری امپورٹنٹ سبجیکٹ آف اسمال اسکیل فارمرز, اینڈ جیسے کہ آپ کو پتا ہے پاکستان میں پانی کی قلت ہو رہی ہے, ویئر واٹر اسکیئرس کنٹری اینڈ وی مائٹ گو ان ٹو ایون ورس سچویشن, اینڈ دے سے دیٹ فارمنگ یوزز 90% آف آر فریش واٹر, رائٹ, اینڈ اس میں سے 80% از یوز فار آر 5 بگ کراپس, جس میں کاٹن, شوگر کین, ویٹ, میز اور رائس آ جاتی ہے. نا آئی جسٹ وانٹ ٹو فوکس آن ٹو کراپس, رائس اینڈ شوگر کین, وچ کنزیوم دا موسٹ اماؤنٹ آف واٹر, اینڈ آسک یو کہ ہاؤ کین فارمرز, many small scale farmers who struggle with low profits and unstable markets, how can they save their water and still grow their crops and have access to larger markets to improve their lives and say their development index? So ye aapne bahut acha sawal pucha, kyunki mere nazdeek اگر ہم چھوٹے کسان, سمال ہولڈر فارمر کی اگر ہم نے تقدیر کو بدلنا ہے تو وہ ریجنریٹو ایگریکلچر کے ذریعے سے ہی ہوگی. ان کی معاشی تقدیر, ان کی سوشل تقدیر, یہ سب کچھ لنکڈ ہے. اب ریجنریٹو ایگریکلچر میں اگر ہم جاتے ہیں تو ہمارے پاس اس وقت بہت ساری کیس اسٹڈیز اور اکیڈیمک اسٹڈیز موجود ہیں جو یہ دکھا رہی ہیں کہ جب فارمرز ریجنریٹو پریکٹسز کی طرف جاتے ہیں تو ان کی جو پیداوار ہے, ان کی ییلڈز ہے, وہ بڑھ جاتی ہیں کافی. کارلو لائفرٹ ایک برطانیہ کے اکیڈیمک ہیں, انہوں نے کافی زیادہ اسٹڈیز کی ہیں پوری دنیا میں, اور یہ طے پایا, جو لب لباب یہ ہے کہ جب ہم سوائل بینیفیشل پریکٹسز کرنا شروع کرتے ہیں تو تقریباً 30% ہمیں تک اضافہ مل سکتا ہے. اور یونیورسٹی آف مشیگن, جو کہ امریکہ کی ایک مایہ ناز یونیورسٹی ہے, ان کا بھی ایک 2008 کی اسٹڈی میں یہی کنکلوژن نکلا کہ جو دنیا کے غریب ممالک ہیں گلوبل ساؤتھ میں, جہاں پہ عموماً طور پہ زمین اور آرگینک میٹر بڑا لو ہوتا ہے, جب وہ زمین پسند ایکٹیویٹیز کرتے ہیں جس پہ آرگینک میٹر کو بڑھایا جائے تو وہاں پر بھی اپ ٹو 30% جو ہے ہمیں ییلڈ میں اضافہ ملتا ہے, اور یہ بڑی زبردست بات ہے. اور ایک وجہ غریب ممالک کے غریب ہونے کی یہ ہے کہ ان کی پیداوار کم ہے, آبادیاں بھی زیادہ ہیں اور زمین ان کی ہلکی ہے. تو زمین کو جیسے آپ بہتر کریں گے, اور اس کے لیے مختلف پریکٹسز ہیں. میں ریسنٹلی پڑھ رہا تھا چائنا نو ٹل میں پیچھے ہے, یعنی کہ زمین کو ہل چلائے بغیر جو کاشتکاری ہوتی ہے, جس کے لیے اسپیشل پلانٹر آتے ہیں جو آپ ہل نہیں چلاتے اور وہ پلانٹر جو ہے وہ اگلی فصل لگا دیتا ہے. مثلا آپ نے اگر کاٹن کے بعد آپ گندم لگا رہے ہیں یا میز کے بعد گندم لگا رہے ہیں تو آپ ہل نہیں چلائیں گے, وہ پلانٹر آ کے اسی زمین کے اندر آپ کا باقیات بھی رہ جائیں گے اور ان باقیات کے اندر ڈرل کر کے وہ آپ کی اگلی فصل لگا دے گا اور اسے آپ کی زمین کے اوپر ایک لباس رہے گا. یہ مشینری زیادہ تر کہاں سے آ رہی ہے؟ ہاں, یہ زمین جو ہے, یہ مشینری جو ہے پاکستان میں کچھ لوگوں نے اٹیمپٹ کیا لیکن اچھی کوالٹی کی نہیں ہے. اس چیز میں جو یورپ ہے وہ بہت آگے ہے اور امریکہ بہت آگے ہے, تو انفارچونیٹلی یہ مشینز وہاں کی بیسٹ ہیں پوری دنیا
दुनिया वो इम्पोर्ट में और वो इम्पोर्ट. अब इसके लिए हमें क्योंकि कोऑपरेटिव्स में भी बात करेंगे तो इसका एक तरीका मसले का हल करने, क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर किसान जो है वो छोटा किसान है, वो अफोर्ड नहीं कर सकते मशीनरी. तो इसका दो मॉडल्स हो सकते हैं, या तो ये कि कुछ लोग एज ए बिजनेस ये मशीन्स लेकर आएँ और रेंट पे दें, और जो कि मेरे ख्याल है एक बड़ा अच्छा तरीका है, या फिर हम कोऑपरेटिव्स बनाएँ, वो कोऑपरेटिव एक कोऑपरेटिव ओन करे वो मशीन और फिर सबकी बारियाँ लगी और उनके पास हो जाए. So that's really exciting to know, and it's a good way to get into our next question, which is cooperative farming kya hai aur wo chote farmer ki taqdeer kaise badal sakti hai. Thoda aap bata dijiye ki hota kaise, aur agar regenerative agriculture mein isko lana chahenge hum to ye kaise ho sakta hai. Bilkul, dekhiye cooperative ka jo model hai na, hame bachpan mein sort of ye fables padhai jati thi ki जो कि सच है कि देखें अगर आप एक लकड़ी का पीस ले लें और उसको दो हाथों से तोड़ने की कोशिश करें तो वो टूट सकता है, लेकिन अगर आप 6, 7, 8, 10 लकड़ी के पीसेज ले लें उनको बांध दें तो वो कोई बंदा नहीं तोड़ सकता, राइट, और क्योंकि वो इतना मजबूत हो जाता है. इसी तरह कोऑपरेटिव्स का भी मॉडल यूँ है कि सब लोग छोटे छोटे पैमाने पर अकेले जो काम नहीं कर सकते क्योंकि उनके वसाइल कम हैं, वो खुद छोटे हैं, जब वो मिल के एक बना लेते हैं एक सुपरस्ट्रक्चर, एक इदारा, एक तंजीम, तो वो बहुत ज़्यादा ताकतवर हो सकते हैं. अंग्रेज़ी की कहावत है द सम इज़ ग्रेटर दैन द पार्ट्स, राइट. तो जब वो मिल के एक चीज़ बनती है वो ज़्यादा ताकतवर होती है, और वो मिल के जो काम कर सकते हैं वो अकेले में नहीं कर सकते. अब इसका क्या, इसके बहुत सारे मुख्तलिफ पहलू हो सकते हैं. एक पहलू ये है कि वो अपने छोटे छोटे वसाइल को मिलकर जोड़ें और उससे बेहतर मशीनें ले लें और सबकी बारियाँ लगें और उससे वो सब वो मशीनें इस्तेमाल कर सकें जो अकेले नहीं खरीद सकते, ठीक है, एक तो ये पहलू हो जाता है, ठीक है. फिर उसमें अगर हम रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर ले आते हैं, और इसमें मैं ये समझता हूँ कि हमें एक होल ऑफ सोसाइटी अप्रोच की ज़रूरत है, इसमें नॉन प्रॉफिट सेक्टर, गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर और कोऑपरेटिव्स अगर मिल के स्ट्रक्चर्स बनाएं तो बहुत कुछ हम अचीव कर सकते हैं, राइट. हम अपनी पैदावार को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, और उससे हो गई है कि रीजेनरेटिव कुछ टेक्निक्स और टूल्स हैं और उन पे हम आएंगे, क्योंकि आपने अपने पहले सवाल में शुगर केन और राइस के बारे में पूछा था कि कैसे इनको हम बेहतर बना सकते हैं, और ये पानी इतना ज़्यादा चूसते हैं, न्यूट्रिएंट्स चूसते हैं, इनकी पैदावार हम कैसे बढ़ा सकते हैं, हम रिसोर्सेज वसाइल को कैसे कम करते हुए ये काम कर सकते हैं, तो ये बिल्कुल पॉसिबल है और हमारे पास दुनिया में ऐसी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं. तो ये टेक्निक सिखाना फार्मर्स को बहुत ज़रूरी है, और ये मिल के ही होगा, भाईचारे से होगा, अख़ुवत से होगा. अख़ुवत जो है ना वो बहुत ज़रूरी है. किसी भी सोसाइटी की तकदीर तब तक नहीं बदलती जब लोग मिल के और अख़ुवत से काम नहीं करते, ठीक. हमारे भाई और बहन, हमें मिलकर एक सोसाइटी में चलना है. अच्छा, अब हम आ जाते हैं वो कैसी, वो कौन सी ऐसी टेक्निक्स हैं राइस और शुगर केन स्पेसिफिक. तो मैं राइस से शुरू करता हूँ. राइस में हमारे यहाँ जो निज़ाम है ना वो बहुत एक ज़ाया करने वाला निज़ाम है, वेस्टफुल है. हम फ्लड बेस्ड इरीगेशन हर क्रॉप के लिए करते हैं, और राइस में तो ख़ास तौर पे हम, हमारा मकसद होता है कि हमने एक तालाब बना देना है हमारे राइस की फील्ड्स को, जबकि राइस को इसकी ज़रूरत नहीं है. ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है. लोग समझते हैं कि राइस को ये चाहिए, लेकिन राइस को ये चाहिए नहीं, वो सर्वाइव कर जाता है. ये राइस की मेहरबानी हमारे ऊपर, लेकिन एक्चुअली उसको ज़रूरत नहीं है फ्लडिंग की, ठीक है. पैडी फ्लडिंग की ज़रूरत नहीं होती. आई थिंक AWD भी एक कौन सा ऑल्टरनेटिव वेट ड्राइंग एक सिस्टम है, और एक बहुत ज़बरदस्त निज़ाम है जिसको सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन कहते हैं, SRI. ये 80s में मॉरिशस में डेवलप हुआ था एक्सीडेंटली, ठीक है, और उसके बाद से दुनिया में आहिस्ता आहिस्ता फैल गया और छा गया है. हमारे नेबर इंडिया में छाया हुआ है, साउथ ईस्ट एशिया, थाईलैंड, वियतनाम, कंबोडिया में, जहाँ जहाँ ये हो रहा है वहाँ बहुत कामयाबी से हो रहा है. एक बड़े फेमस एक्टर थे 90s में, अभी भी हैं, जिम कैरी, कॉमेडियन. उनकी एक्चुअली एक नॉन प्रॉफिट है जो SRI को प्रमोट करती है, क्योंकि उन्होंने देखा कि इतना ज़्यादा इसमें फ़ायदा है. एक फार्मर अपने पानी की यूजेज को 50% से कम कर सकता है और अपनी पैदावार को दुगना कर सकता है SRI में. ये इसके, तो राइस पे हमने SRI और AWD, हाँ, और उसे होता है कि आप राइस की नर्सरी तैयार करते हैं और आप राइस में गैप रखते हैं 1 फुट बाय 1 फुट का, रादर देन करीब करीब लगा देना. उससे होता ये है कि राइस की जो टिलर्स हैं वो ज़्यादा बनते हैं, जिसकी वजह से पैदावार बढ़ती है, right. और फिर आप, आपकी कोशिश ये होती है SRI में कि आप ऑर्गेनिक मटेरियल सॉइल में डालें, और जो रिकॉर्ड ब्रेकिंग यील्ड्स हिंदुस्तान में जिसमें दुगनी हो गई यील्ड्स, वो तब भी हो रहे हैं, वो SRI भी कर रहे हैं और वो ऑर्गेनिक मैटर डाल रहे हैं, मसलन वर्मी कॉम्पोस्ट डाल रहे हैं, ठीक है, जिसका हमने अभी जिक्र किया, केचे वाली खाद, ठीक है. ये एक बहुत ठोस खाद है और इसके डालने से बहुत सारे पॉजिटिव असरात होते हैं. जो हमारा ज़मीन है ना, असल में जो निज़ाम है दुनिया का, हम वो बड़ा म्यूचुअलिज्म पर मतनी, अंग्रेजी का लफ्ज है, यानी हम एक दूसरे पर रिलाय करते हैं, क्योंकि अब ग्लोबलाइजेशन का दौर है, हर चीज़ ग्लोबल हो गई है. बिल्कुल, वो तो ग्लोबलाइजेशन ने इंसानों को कनेक्ट कर दिया, लेकिन इंसान नेचर से हमेशा कनेक्टेड था और हम नेचर पर रिलाय करते हैं. इनफैक्ट दुनिया की जो आधा GDP है ना ग्लोबल, वो डायरेक्टली नेचर पर रिलाय करता है, राइट. अब
काश्तकारी में हम म्यूचुअलिज्म को भूल गए, हम जब ये सिंथेटिक खादें आ गई, आसान हो गया, सब्सिडी आ गई, इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ चले गए। देखिए इंडस्ट्रियलाइजेशन को भी अगर हम म्यूचुअलिस्टिकली भी कर सकते हैं, अब देख जैसा हमारा फार्मिंग सिस्टम लार्ज स्केल है, लेकिन हमारी कोशिश है कि हमने सिम्बियोटिकली नेचर के साथ मिलकर काम करना है, हमने सॉयल में जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनका भी ख्याल रखना है, हमने दरख्त और श्रब्स भी अपनी फील्ड्स पर लगाने हैं ताकि चिड़ियाएँ भी आएँ, दोस्त कीड़े भी आएँ। हमने पिछले साल माशाल्लाह से जो चिली की फसल लगाई, मिर्चें लगाई, पाकिस्तान में हर 8 से 10 दिन बाद हर फार्मर जो चिली लगाता है वो इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करता है, ठीक है, आपको वो जहर डालना है वरना आपकी फसल तबाह हो जाएगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि हमने पिछले काफ़ी सालों में हरियाली अपने फार्म पे इतनी बढ़ा ली थी, दरख्त, फूलदार श्रब्स ये इतने सारे लगाए कि हमारे दोस्त कीड़े हैं माशाल्लाह से, मसलन लेडी बग, एक लाल वाला जो इंसेक्ट होता है, उस पर काले काले यू नो स्पॉट्स होते हैं, वो एक पोस्टर चाइल्ड है बेनिफिशियल इंसेक्ट्स का, बड़ा खूबसूरत भी है और वो एक मशीन है जो दुश्मन कीड़ों को खा के ख़त्म कर लिया, ठीक है, आपके फ़ायदे के लिए काम कर रहा है। और हमारे माशाल्लाह लेडी बग्स और दीगर और बहुत सारे बेनिफिशियल इंसेक्ट्स हैं, तो हमें एक भी स्प्रे, वो 7 महीने की क्रॉप है मिर्चों की, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें एक भी दफ़ा स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो ये नेचर के फ़ायदे हैं जो हमें लेने की ज़रूरत है, जब हम ज़मीन को अच्छा करते हैं उसमें दोस्त बैक्टीरिया आता है, दोस्त फंजाए आती है, दोस्त नेमेटोड आते हैं, दोस्त आर्किया आता है, तो ये सारी चीज़ें एक रोल अदा करते हैं, दोस्त केचवे आते हैं नेटिव, तो ये सब चीज़ें जो हैं हमारी यील्ड्स को बढ़ाने में मदद अदा करती हैं। और शुगर केन पे मैं ब्रीफली बताता चलूँ, शुगर केन में ऐसे सिस्टम्स हैं, एक रिंग पिट मेथड है जिसपे हिंदुस्तान और जगहों पे फार्मर्स जो हैं वो 2000 मॉन्ड्स पर एकड़ ले रहे हैं, ठीक है, जहाँ हमारे मुल्क की एवरेज 700 मॉन फी एकड़ है, वहाँ 2000 तीन गुना ज़्यादा आप 2500-2500 भी लोग ले रहे हैं, ठीक है। सिमिलरली हमने एक सिस्टम ये शुरू किया जो अगेन और जगहों पे भी हो रहा है, जिस तरह SRI है सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन, उसी तरह SSI है सिस्टम ऑफ शुगर केन इंटेंसिफिकेशन। इसमें क्या होता है? उसमें ये होता है कि हम नर्सरी में केन के पौधे को तैयार करते हैं एज अपोज टू सेट्स लगाने के। सेट ये होता है कि केन का जो एक डंडी है उसको हम 3 हिस्सों में मुमतौर पर डिवाइड कर देते हैं और उसको ज़मीन के अंदर गाड़ देते हैं, लेकिन इधर हम नर्सरी तैयार करते हैं, ज़मीन में भी कर सकते हैं, ट्रेज में भी कर सकते हैं जो थोड़ा ज़्यादा महंगा है, लेकिन उससे होता है कि बड़ी अच्छी रूट्स बन जाती हैं और हम ऑर्गेनिक मैटर भी उसमें डालते हैं, वर्मी कॉम्पोस्ट या और तरह की कॉम्पोस्ट, और उससे बड़ी ज़बरदस्त रूट्स बनती हैं। फिर हम उसको ट्रांसप्लांट करते हैं बिल्कुल राइस की तरह, ज़मीन के अंदर जाके लगा देते हैं और गैप देते हैं, अच्छा वक्फा देते हैं, एक एक डेढ़ डेढ़ फुट का, और उसमें भी यही कॉन्सेप्ट है क्योंकि शुगर केन भी एक ग्रास है, राइस भी एक ग्रास है, वीट भी एक ग्रास है, तो टिलर्स कोई भी ग्रासेस होती है, मेज भी एक ग्रास, तो जितने टिलर्स होंगे उतनी आपकी पैदावार आपकी बढ़ेगी। तो इसी तरह SSI हमारे पड़ोस मुल्क में WWF जो कि बड़ा मायनाज इदारा है वो तक इसको प्रमोट कर रहे हैं क्योंकि इसमें यील्ड में बड़ा इजाफा आ रहा है, फार्मर जो है 1300-1400-1500 मन फी एकड़ इस सिस्टम से ले रहे हैं। और इसका एक और फ़ायदा भी है, मुल्क का मैक्रो लेवल पे फ़ायदा है क्योंकि हमारा इस वक्त अबाउट 1:10 या उससे भी कम का रेशियो जा रहा है कि हमारी तकरीबन 10-15% जो केन की पैदावार है ना पूरे मुल्क की, उससे चीनी नहीं बन रही, वो सीड के लिए जा रहा है। लेकिन जब हमने ये SSI का सिस्टम किया तो हमने तकरीबन 50% अपने सीड की नीड को कम कर लिया क्योंकि हम उसमें सीडिंग रेट कम रख रहे हैं, हम पौधे को पहले से तैयार कर रहे हैं, सिर्फ हेल्दी पौधे को ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, तो इससे भी एक मुल्क सीड बैंक काइंड ऑफ सिचुएशन भी क्रिएट हो रही है। आई जस्ट वांट टू टेक अ स्टेप बैक एंड टॉक अबाउट you know concepts that are linked to regen and sustainability. So let's just talk about the circular economy and how this idea sort of connects to regenerative farming and how it can help us in our sustainability goals and protection of the environment. Absolutely, you've asked a really important question, right? Because we are mostly in a linear economic framework, which is take, make, waste, right? It's very wasteful. We are using far too many resources, and we're going to run out. So we need circular models. Now, within agriculture, what does this mean? So I'll give you a few examples from our own farming systems. You know, every type of quote unquote waste is utilized on a farm. Like, one of the big problems in this country is smog in the winters because farmers just, you know, burn their rice straw, which is such an invaluable resource. You can do so many things with it. You could use it as a base for growing mushrooms, but there are even better things you can do, for example, by having it as an armor for your soil or, you know, harvesting it, using it as mulch in your orchards. Value addition, basically. हाँ हाँ, आप कोई किसी चीज़ को ज़ाया नहीं कर रहे हैं। हमारे फार्म पे जो पत्ते भी गिरते हैं हम उनको यूज़ करते हैं हमारे वर्मी कॉम्पोस्ट में या कॉम्पोस्टिंग सिस्टम्स में, कोई चीज़ ज़ाया नहीं होती। हमारी प्रूनिंग्स, ठीक है, हमारे यहाँ मैं बहुत सारे फार्म्स पे गया हूँ जो बागबान हैं,
वो प्रून करते हैं, क्योंकि हर साल कांट शांट आपको करनी होती है अपने बागों की। जब वो कांट शांट होती है तो उसको जाके वो एक जगह पे डिपॉजिट करके अक्सर जला भी देते हैं, ठीक है। ये तो एक्सट्रीमली वेस्टफुल है, ये सोना है। हम उस कांट शांट को लेते हैं और उससे ज़बरदस्त फंगली डोमिनेंट कॉम्पोस्ट बनाते हैं। तो बेसिकली हमने सिस्टेमिक अप्रोच लेनी है और हर चीज़ का एक ना एक फ़ायदा बन सकता है। हम एक और काम अभी करने जा रहे हैं, अल्लाह ताला उसमें कामयाबी दे इंशाल्लाह। हमारे फार्म पे, हमारे जो फार्म पे लोग रह रहे हैं और उनके बाथरूम्स हैं, अभी सिस्टम ये है कि उनके तमाम जो बाथरूम इस्तेमाल करते हैं तो उसकी जो सीवरेज है वो ज़मीन के अंदर जा रही है, अंडरग्राउंड वाटर्स को पलीत कर रही है। तो अब हम एक बलून बेस्ड बायोगैस सिस्टम बना रहे हैं, जो वो ह्यूमन वेस्ट होगा उससे गैस बनेगी, जिससे वो खाना पका सकेंगे, जो कि अभी हम खरीदते हैं, LPG सिलेंडर्स आते हैं, राइट, एज़ यू नो, क्योंकि रूरल इकोनॉमी उन्हीं पे चलती है, या फिर यू नो जो काउडंग केक्स होते हैं या लकड़ी को काट के हम जलाते हैं। तो उस तरह से हमें फ्री में गैस मिलेगी और ये एक चीज़ जो ज़ाया हो रही है, जो एक्चुअली पलीत कर रही है ज़मीन को, हम उसको इस्तेमाल करके एक रिसोर्स बनाएंगे। और उसका जो डाइजेस्टेट बच जाएगा जब गैस बन जाएगी, तो वो बिल्कुल क्लीन हो चुका होगा, उसके जो पैथोजेनिक बैक्टीरिया हैं, जो बुरे बैक्टीरिया हैं, वो मर चुके होंगे, और फिर हम उसको लेकर ज़मीन में भी डाल सकते हैं। तो इस तरह की हमें सोच रखनी है कि कोई भी चीज़ जो हमें लग रहा है कि यार ये तो ज़ाया हो रही है, जो हमारे किचन्स में जो खाना बनता है, ठीक है, हम उसको भी इस्तेमाल करते हैं अपने केंचुओं की खाद में, उनको खाने के तौर पे देते हैं और उससे और भी ठोस केंचुओं की खाद वर्मी कंपोस्ट बनती है। हर चीज़ जो ज़ाया हो रही है ना, उसका कोई ना कोई मकसद है। मतलब सर्कुलर इकोनॉमी का मतलब यही है कि आपने कुछ ज़ाया नहीं करना और हर चीज़ को कहीं ना कहीं इस्तेमाल करते रहना है, बिल्कुल, ताकि वो एक गोल दायरे में घूमता रहे, बनिस्बत ये कि ऊपर से नीचे बस ज़ाया हो जाए। एग्जैक्टली, सो वेरी इंटरेस्टिंग। एंड अगर हम बात करें थोड़ी सी सर्वाइवल की, आपको पता है इंसान जो है फियर फैक्टर से निकलता है कि भाई फियर ड्राइव्स अस टू सर्वाइव एंड मेक्स अस डू थिंग्स दैट वी वुडंट अदरवाइज डू इफ़ यू वरंट फियरफुल। एंड यू नो ह्यूमंस हैव दिस इनेट सेंस विद इन दैम टू नो व्हाट्स गुड फॉर दैम और व्हाट्स बैड फॉर दैम थ्रू गट फीलिंग, राइट? एंड राइट नाउ इफ यू लुक एट द हेल्थ ऑफ द वर्ल्ड or our oceans or our farms or our animals, it's not really in a good state. So how will our world or our universe agricultural system survive? And do you think we are running out of time to fix the damage and course correct? If you think we are not running out of time or we're nearly hitting that, you know, 24-hour clock or midnight clock as they call it, what are the steps that we need to take immediately to ensure that we can somehow course correct or somehow save something for the future? Right. No, that's a vital question, because we are running out of time, but it's not too late, right? And that's also important to not go into a negativity spiral. You know, it's a balance. You need to be cognizant of the reality. You can't sort of have an ostrich-like phenomenon, but you also can't be bogged down by just negativity, right? Isme again whole of society approach ki zarurat hai. What we need is governments protecting nature, forests, peatlands, mangroves, like all of these natural treasures need to be protected and enhanced. And farming systems, I think, can play a really big role in a transformation. What we can do is we can create farming systems that are extremely nature positive, right? One of the big reasons that I entered agriculture was because it was a climate change solution. What is organic matter? It's basically carbon. You are enhancing the photosynthetic efficiency of plants and not destroying soils, which is building organic matter, which is creating an ability to store water and nutrients. But that organic matter is just pure liquid carbon. You've used plants via photosynthesis to deposit, take carbon from the atmosphere and deposit it into soils. So if we can have soils with 5-6% organic matter all over the world, or even large parts of the world, we can literally reverse climate change. Because the problem of climate change is excess carbon in the atmosphere, and if we put it in the soil. Similarly, I think it's very important for every farmland to have more trees. Hamari boundaries, main jab jata hu na Lahore se South Punjab ki taraf motorway pe, main dekhta hu ki maybe 80% of farmland jo hai na wo devoid hai trees se. Boundaries pe darakht lagana, shrubs lagana, just to mark it. But like
in the regenerative practices, right, we have this concept where it's like an ecosystem. So the trees and the roots below will help each other. Yes. And they, you know, they unki communication underground chal rahi hoti hai, drakhton ki, roots ki, and the wood wide web. The wood wide web. Yeah, I love that. Yeah. You know, this is, there's some cutting edge science that shows that trees are interconnected via fungi, absolutely, yeah, underground, right? Certainly true. These are very powerful networks. But trees are just a gift that keeps on giving, right? Trees change the microclimate in cities. They can bring down temperatures by up to 8 degrees Celsius, which is a massive game changer. But even on farmlands, right? Jab aapke paas enough trees hain, wo microclimate ko adjust kar rahe hain, wo wind storms se bacha rahe hain. They give you fruit. They can give you even fertilizer. Like a moringa tree is an excellent biostimulant. Chote se chote kisan jo hai, wo ek bucket mein moringa ki leaves fresh. Aur Pakistan mein moringa to aise hi like aam chal raha hai. Uski ahmiyat hame pata hi nahi hai. Aur duniya bhar mein agar aap jaake moringa products ki prices dekhein, aap hairan rahe. Exactly. Wo ek amazing tree fodder hai moringa. Isi tarah neem se hum ek pesticide bana sakte hain. Uske seed se ban sakta hai, uske leaf se ban sakta hai. To nature ne hame bahut sari bounty aur gifts diye hain. Ye hamara kaam hai ki hum akal aur shuur ka istemal karein aur uska bharpoor fayda uthayein. Theek hai sir. Is akal aur shuur ko aapne kis tarah istemal kiya 2018 mein jab aapne mulk ke liye ek green climate policy banayi, right. Under Mr. Malik Amin Aslam, who was the former climate change minister, and when advising governments on climate change and agricultural practices and farming, what are the biggest challenges you face, and how did you convince them to adopt practices that you're talking about right now, especially when there is so much resistance to change in government, yes, agencies, and you know there's a lot of bureaucracy and red tape involved. Yes. So I just want to kind of understand like how you brought these brilliant thoughts into that manifesto, or was it, you know, how did that play out? Nahi, thank you. I mean, you know, I don't know kitni brilliant hai, but apni taraf se koshish insaan karta hai ki kuch positive change ho sake. But alhamdulillah, you know, Malik sahab is an outstanding person, and unko convince karna itna mushkil bilkul bhi nahi tha because of his background, right? He has a master's in environmental policy from Oxford. He was completely attuned to this stuff. He was the global vice president of the IUCN, the International Union for the Conservation of Nature, which is like WWF, one of the preeminent conservation orgs in the world. So he was very plugged in. Unko samajh aa rahi thi baatein ki yaar acha haan, he was familiar with concepts like IPM and INM, integrated nutrient management, integrated pest management. So he really loved this stuff. It sung to him just like it sung to me when I first found out about these things. So isi wajah se unko convince karna, ek hi meeting mein wo convince ho gaye, aur unhone mujhe kaha ki aaiye main likh raha hu green growth plan, to aaye milke isko hum co-author karte hain. To us pe bada maza aaya ki you know, ek like minded person ke sath ye kaam karne ka मौका मिला. लेकिन गवर्नमेंट लेवल पे ये काम करना, लोगों को कन्विंस करना 2018 में तो बहुत ही मुश्किल था. लेकिन उसके बाद एक सीरीज ऑफ क्लाइमेट शॉक्स पाकिस्तान में आए हैं जिससे पाकिस्तान में कॉन्वर्सेशन कम्प्लीटली चेंज हो गई. उस वक्त मैं बिजनेस लीडर्स हो गए, आम यू नो एजुकेटेड शहरी हो गए, या गवर्नमेंट लेवल पे लोगों के कोई भी इसको सीरियसली नहीं लेता था. किसी ने मुझे कहा, एक सीनियर लेवल गवर्नमेंट के मिनिस्टर ने 2017 में मुझे कहा कि मैं आपको गारंटी से कह सकता हूँ कि गवर्नमेंट की टॉप 30 प्रायोरिटीज़ में भी जो हमारे सरबराह हैं उनकी प्रायोरिटीज़ में एनवायरमेंट नहीं है. जब मैंने उनको फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए तो ही वाज शॉक्ड. Himself was a very educated, Cambridge educated person. So, you know, so wo conversation change hui hai in terms of just understanding and accepting the reality of climate change. We saw the effects. Yes, you know, with the flood in 2022 was a watermark, right? The problem, however, is how do you enact policies? Pakistan mein hamesha policy band to jati hai, badi achhi banti, implementation ka issue hai. ye to governance ka fukdan hai. Jab tak hum apne governance system ko change karenge, aur isme dekhen, you know, without getting political, iska core issue actually ye hai ki hamare mulk mein middling generalists jo hain wo government ko staff karte hain, right? Jo marzi government aa jaye, अच्छी से अच्छी आ जाए, बुरी से, it doesn't matter whoever the party is. Middling generalists, so that would be like your technocracy or technocracy नहीं है ना, the lack of a technocracy. देखें, technical experts in various ministries and government departments के बगैर कोई मुल्क दुनिया का नहीं चल सकता, कामयाब नहीं हो सकता. उसके बगैर जब तक आपके पास एक्सपोर्टोक्रेसी, हमारे यहाँ बड़ी अजीब गरीब बात है कि हमने टी वर्ड को गाली बना दिया टेक्नोक्रेसी को, राइट? वी हैव नेवर एक्चुअली हैड, उसको मैं कहता हूँ चले यार एक्सपोर्टोक्रेसी कह दें. देखें, अगर आप एक कंपनी चला रहे हैं और आपके चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर ने कभी फाइनेंस ही नहीं पढ़ी, तो या चीफ मार्केटिंग ऑफिसर को मार्केटिंग का ABC नहीं पता, तो वो कैसे कंपनी चल सकती? इट्स जस्ट नॉट पॉसिबल. या चीफ डिजिटल ऑफिसर को कुछ पता ही नहीं है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर्स के बारे में. दिस डजंट मेक सेंस, बट दिस इज हाउ आवर गवर्नमेंट, राइट? हमारा जो हेड
of a department or a ministry hota hai, not the minister, I mean the, on a secretary level, they can be the nicest person in the world, let's assume for a second, right? Lekin wo 6 mahine water and power mein hai, jinki unki koi expertise nahi hai, phir wo ja rahe hain interior mein, phir wo climate change mein, forestry mein ja rahe hain, like this makes zero sense. So jab tak ye nahi change hoga na, aur is pe पूरे मुल्क की जो क़यादत है ना, एंड दैट इंक्लूड्स यू नो द प्राइवेट सेक्टर, ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज, ऑल द स्टेक होल्डर्स, एवरीबडी नीड्स टू कम टुगेदर एंड क्राफ्ट अ न्यू सिस्टम, अ न्यू पैराडाइम, बिकॉज अनलेस एंड अंटिल वी हैव दिस ग्रैंड बार्गेन. जैसे स्टीवन डर्कन ऑक्सफर्ड के प्रोफेसर जो कि डेवलपमेंट के एक्सपर्ट और डॉन माने जाते हैं, वो भी यही कहते हैं कि एक आपको ग्रैंड बार्गेन चाहिए, एक न्यू पैराडाइम चाहिए, उसके बगैर कोई मुल्क अपनी डेस्टिनी को, अपनी तकदीर को नहीं बदल सकता. ग्रैंड बार्गेन sounds like a social contract ka updated version, exactly, right? Or Rousseau published in the 17th century, but exactly. Like, yeah, so in modern time, digital era requires modern solutions, and I think that's really insightful for us to know and the viewers to also understand this context of how all of this stuff applies. All right, last question from my end, in terms of our viewers who are watching and on TV or online, what message would you have to give for them for the future of this country, right? As we take it, you understand how the city works, you understand how the farm works, you have a sense of the rural understanding as well. There's different paradigms of what it means to be a Pakistani, and you know, people think of it in very different ways. Mm-hmm. But how would you put it out there? Like, you know, what would be your message to viewers of all sorts and types? Right. Ji, is mulk ka jo aane wale saal hain, वो किस तरफ जाने चाहिए और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? बिल्कुल, देखिए हम सब अच्छी उम्मीद और उमंगें और दुआएं रखते हैं कि हमारा मुल्क जो है वो पॉजिटिव ट्रेजेक्ट्री पे जाए. आई थिंक कि बार इस मुल्क में इतना लो हो चुका है कि अगर हम चंद ट्वीक्स कर लें तो ये एक रॉकेट शिप की तरह प्रोग्रेस कर सकता है इंशाल्लाह ताला. लेकिन इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि जो भी शहरी हैं वो अपने आप को बेहतर से बेहतर एजुकेट करें. आई थिंक ये अंडरस्टैंडिंग ऑफ डाटा, अंडरस्टैंडिंग के जी हमारा बजट किन चीज़ों पे इस्तेमाल हो रहा है और किन चीज़ों पे होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है. और ये आवाज़ उठाना, राइट, और पार्टिजनशिप को एक तरफ रखें कि किस सियासी जमात या किस इदारे के हम को हम पसंद करते हैं ऑन अ डीप लेवल. आई थिंक हमें मिल के आना पड़ेगा और फैक्ट्स बेस एक नया पैराडाइम बनाना पड़ेगा. देखें, दो माइंडसेट्स हैं. एक माइंडसेट ये है कि रिसोर्सेज बहुत ही कम हैं, तो बस जिसका जो खांचा लगता है वो लूट के ना, लूट मार करके बस वो अपना एंजॉय करे. लेकिन एक माइंडसेट ये है कि एक्चुअली रीजनेबल अबंडेंस है ऑफ रिसोर्सेज. अगर हम सिस्टमिक चेंजेस करते हैं तो सब मिल के बहुत बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं, राइट. लोग अक्सर कहते हैं कि यार यहाँ पे अमीर उमरा की जिंदगियाँ बहुत अमेजिंग हैं, लेकिन मैं somebody who's lived, you know, I had the privilege of living in many countries and visiting many countries, I sort of respectfully disagree. I think हमारे यहाँ आप जितने मर्जी रईस हो जाएं, आपकी हवा उतनी आलूदा है जो आपकी ज़िंदगी से बहुत सारे साल खुदा खास्ता ख़त्म कर रही है, बीमारियाँ लेकर आ रही है, कैंसर्स, लंग कैंसर्स, एजमा वगैरह, राइट. तो ये हमारे कलेक्टिव मसाइल हैं और ये कलेक्टिवली ही हल होंगे. हमें ग्रैंड बाग की जरूरत है इस मुल्क में, लेकिन उम्मीद की किरण है, बिकॉज कुछ ट्वीक्स अगर हम कर लेते हैं तो हमारे पास इनॉर्मस स्कोप है. हम एक कॉपर का सुपर पावर बन सकते हैं इस मुल्क में, जिस तरह इंडोनेशिया निकल का बन चुका है. इंडोनेशिया ने यह किया कि उन्होंने कहा कि निकल की एक्सपोर्ट रॉ फॉर्म में नहीं होगी, हम उसकी वैल्यू एडिशन करेंगे और जो पूरी दुनिया में ग्लोबल चीज़ों के बन सकते हैं, हम पिंक सॉल्ट के बन सकते हैं, फिशेज के बन सकते हैं, वी हैव द थर्ड फोर्थ लार्जेस्ट हर्ड इन द वर्ल्ड, देयर इज द पॉसिबिलिटीज आर एंडलेस. एग्जैक्टली, हॉर्टिकल्चर में बन सकते हैं, बहुत कुछ है करने को. तो अगर हम मिल के चलें तो हम एक दुनिया का बहुत पॉजिटिव हिस्सा बन सकते हैं और हमारी अपनी तकदीर भी इंशाल्लाह तब्दील हो सकती है. सर, प्लेजर टॉकिंग टू यू. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन द शो. इट वाज रियली नाइस टू हैव यू ऑन द शो. आज हम रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर और कोऑपरेशन के बारे में बात कर रहे हैं, तो पहले मैं आपको एक देसी मिसाल से शुरू करना चाहता हूँ. लोग अक्सर कहते हैं एक और एक दो नहीं होता, एक और एक ग्यारह होता है. तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर मैं अकेले काम करना चाहूँ तो बहुत मुश्किल से होगा, लेकिन अगर मैं और कोई और एक फ़र्द शामिल हो जाए उस काम में तो वो बआसानी हो जाता है, क्योंकि वो फिर दो लोगों की कुव्वत नहीं होती, ऐसा लगता है जैसे 11 लोग काम कर रहे हैं. तो इससे हमें क्या सबक हासिल होता है? सबक तो ये है कि हमें एक दूसरे के साथ मिलजुल के ताउन के साथ काम करना चाहिए. अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ. एक अगर आपके मोहल्ले में एक ऐसा खाली प्लॉट है, तसव्वुर कीजिए कि खाली प्लॉट है
उसको हमने एक फलों और सब्जियों के लिए गार्डन में बदलना है, तो वो कैसे हो? कट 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 फहीम, तेरी आवाज आ रही है फहीम। फहीम तुम्हारी ऑडियो आ रही है नीचे। ओके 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 सॉरी फहीम भाई, ऑफ कर लो माइक। ओके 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 सॉरी कंटिन्यू। तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि हम एक कम्युनिटी में गार्डन बनाए? तो सबसे पहले हमें देखना है कि भाई ये खाली प्लॉट का, ठीक है, कुछ हमसायों ने देख लिया कि जी ये खाली प्लॉट है, अब वो कहते हैं कि हमने इसको बदल देना है, तब्दील कर देना है कम्युनिटी गार्डन में। अब वो कैसे हो कि हर कोई जो है, जो हमसाए थे उस एरिया में जो रहते हैं, वो अलग अलग पार्ट करेंगे, कोई जाके गमले ले आएगा, कोई जाके बीज ले आएगा, कोई आपको गार्डनिंग की नॉलेज ले आएगा, उसके अलावा कोई कहता है कि मैं हर रोज़ आके पानी दे दूंगा, कोई कहता है मैं हफ्ते में आके जड़ी बूटियाँ निकाल लूँगा। तो हर किसी का अपना एक हिस्सा है इसमें। फिर वो कैसे होगा कि आप जब उन्होंने काम शुरू किया, उन्होंने रोल्स डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, तो उनको पता है हर किसी को कि मैंने ये करना है, आपने ये करना है, ठीक है, ये बात भी तय हो गई। आहिस्ता आहिस्ता टाइम के साथ साथ ये चीज़ कामयाब होती जाएगी। आपने सब्जियों से शुरू किया, फिर आपने जाके आगे फल लगा दिए, उसके बाद आपने फल के बाद आपने फूल लगा दिए, तो अपने इलाके को आप और खूबसूरत करने लग गए। इससे फ़वाद क्या होंगे? सबसे पहले आपको ताज़ा और फ्रेश खाना मिलेगा, जो आप अपने इलाके के इस्तेमाल के लिए कर सकते हैं। आप हर महीने शायद एक पूरे मोहल्ले को बुला के डिनर कर लें, जिसमें सबको वो खाना खिलाएं और दिखाएं कि कितना मज़ेदार है, कितना लजीज है, और इसके कितने अच्छे हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं। उसके अलावा आपके जो मोहल्ला है, उसमें आपके जो बॉन्ड है आपस में, वो बेहतर हो जाएंगे, तो ताल्लुकात की मजबूती एक और चीज़ है। और इसके अलावा आपकी लर्निंग भी होगी, आप सीखेंगे भी और आप शेयर भी करेंगे एक दूसरे से। आप बात करके अपने इमोशंस, अपनी फीलिंग्स, अपने ख्यालात का इजहार करेंगे और एक दूसरे से आपको सीखने का मौका मिलेगा। अब मैं यही बात एम्फोसाइज करना चाहता हूँ कि एक छोटा सा आइडिया एक बहुत बड़े गार्डन में भी तब्दील हो सकता है, लेकिन इसके लिए क्या काम करना है? आपने एक दूसरे के साथ मिल के काम करना है। तो अगर आपके इलाके में कोई ऐसा प्लॉट है जो आप बहुत टाइम से सोच रहे हैं, खाली जगह है, आप अपने कुछ हमसायों से बात कीजिए, उन लोगों से बात कीजिए जिन पे आप भरोसा करते हैं, और देखें कि हम यहाँ फूल लगा सकते हैं, हम सब्जियाँ लगा सकते हैं, हम फल लगा सकते हैं। अगर वो ज़मीन सीमेंट हुई भी है तो आप याद रखिए लकड़ी के बेड लगा सकते हैं, उसमें मिट्टी लगा के आप ये काम भी कर सकते हैं। तो तरीके बहुत हैं इसको करने के लिए, लेकिन मेरा मकसद ज़रात के शोबे में आपको कनेक्ट करने के लिए यही है कि काश्तकार अपनी ज़मीनों पे भी ये कर सकते हैं। अगर एक बरादरी के लोग हैं, एक ज़िले में, एक मौजे में रहते हैं, तो वो अपने वसाइल को, अपनी ज़मीन को, अपनी नॉलेज को कंबाइन करके एक साथ ला के फिर वो काश्तकारी अगर करेंगे, तो जैसे तैमूर भाई ने मिसाल दी कि एक लकड़ी तो आप आसानी से तोड़ सकते हो, लेकिन 6-8 लकड़ियाँ एक साथ कर दो तो उन पर नहीं टूटेंगे। तो इससे ये होगा कि आप और मजबूत हो जाओगे और आपकी काश्तकारी का जो अमल है वो बेहतर से बेहतर होता जाएगा। मैं आपका मेज़बान शारिब शौकत हूँ, और आज के इस एपिसोड में आपका आने का मैं शुक्रगुजार हूँ। उम्मीद है कि आपने बहुत सारी चीज़ें सीखी होंगी और जो बातें हमने की उससे आप मुस्तफ़ीद होंगे। हमारे साथ रहिए और देखते रहिए ग्रो पाकिस्तान.news पे। अल्लाह हाफ़िज़।